आर डूइंग गुड। सो आज की वीडियो में हम आपसे शेयर करने वाले हैं कुछ हेल्थ टिप्स, जैसे सर्दी, फ्लू और गले में खराश को रोकने के कुछ घरेलू उपाय आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। सो विदाउट वेस्टिंग आवर टाइम, लेट्स क्विकली स्टार्ट द वीडियो। टिप नंबर 1, तुलसी की चाय। तुलसी के पत्ते बलगम को कम करने में कारगर होते हैं। आप ताजी तुलसी की पत्तियां ले सकते हैं या फिर सूखे पत्ते ले सकते हैं। एक बड़ा चम्मच भी पर्याप्त हो सकता है। इन्हें इलायची की 1 या 2 कलियों के साथ पानी में डालकर उबाल लें। इसे मीठा करने के लिए इसमें शहद मिला सकते हैं। फेफड़ों के कई समस्याओं को दूर करने के लिए तुलसी की चाय फायदेमंद होता है। नट्स। रात भर भीगे हुए बादाम का सेवन कर सकते हैं। ये आपके फेफड़ों के स्वास्थ्य के लिए काफी ज्यादा फायदेमंद होता है। सौंफ के बीज। इसके लिए 1 चम्मच सौंफ को पानी में उबालकर आधा कर ले। इसके बाद इसका सेवन करें। इससे गले की खराश और खांसी में आराम मिलेगा। गर्म पानी। जितना हो सके गर्म पानी पिए। हल्दी के दूध का सेवन। हल्दी में एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज पाई जाती है। एंटी बैक्टीरियल और एंटी वायरल प्रॉपर्टीज होते हैं। ये इन्फेक्शन होने वाली बीमारियों से आपको बचाते हैं। सर्दी, खांसी और जुकाम से राहत पाने के लिए आप हल्दी वाले दूध का सेवन कर सकते हैं। गर्म पानी और नमक के गरारे। इसके लिए आपको गर्म पानी में नमक मिलाकर गरारे करने होंगे। इससे गले को राहत मिलती है। इसके अलावा खांसी में भी आराम मिलता है। सो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट एंड ऑल्सो सब्सक्राइब टू आवर चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर फ्यूचर अपडेट्स। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। अंटिल देन, स्टे हैप्पी, स्टे पॉजिटिव, टेक केयर, स्टे एट होम एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।